लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Presents to his viewers a final beauty parade before announcing the selection of Miss Cosmos. Hold your heart. Here she comes. Here she comes. Miss Sunita of India is Miss Cosmos. Ladies and gentlemen, this is NBC. Mike Wilson presenting Miss Cosmos. Miss Cosmos, meet the world press. Good evening. Good evening. Good evening. Miss Cosmos, is this your first visit here? Yes. Like it here? Love it. Do you like the people or the country? Both. What about the color bar? Like that too? Well, all bars are hateful. Except, of course, the coffee bar. ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਚਾਂਸ ਨਹੀਂ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਸੌਰੀ A telegram for Miss Cosmos A telegram for Miss Cosmos Ladies and gentlemen here is some more news Miss Cosmos has been invited to give away the trophy at the International Auto Race. Oh, how marvelous! Uncle? Yeah! Will you accept it? Who declines an honor? Ladies and gentlemen, welcome to the International Auto Race, the Southeast Asia Grand Prix. Trophies to be awarded by the beautiful Miss Cosmos, International Beauty Contest winner from India. Today's favorites, last year's champion from Japan, Fukuda, and Jaideep, for the first time, a race driver from India. Any moment now, the signal's going to change to green. It's on! The Southeast Asia Grand Prix, with Asia's top racing drivers already vying for position in what promises to be the most grueling and exciting race of many years.
At the very start, Japan and India have shot ahead in a duel to the finish. Picuda, first parry and cut with Jaideep. Lee of Singapore starts edging up and falls behind. Oh, Jay! You lost! No, Lee hasn't given up as yet. The Mirish starts edging up again. From here, it looks like he's practically crawling into third position. Now he's at Picuda's tail, but Picuda puts on an extra burst and Lee drops back again, leaving India and Japan still fighting it out. Can they keep it up? Today's Grand Prix is strictly a two-way affair. The battle up front, the battle of the remainder of the back. They're sweeping. Cross the finishing line and twist. I'm going down and will be reporting back to you from the scene of the accident itself. Excuse me. Yes. Thank you. Goodbye. Could you give me Mr. Jaideep's room number, please? Jaideep? Oh, the Indian hero who won the auto race. That's right. He's checked out. Checked out? Oh, no! But I've got to find him. I've simply got to find him. Can I help you, madam? Well, well, well. Marty? Miss Cosmos? Well, how did I miss that? Because you're a girl, Marty. Maaf karna. Aap Hindustani? Yeah, main yahan ek doctor hoon. Doctor? Aap Jaideep ko jante hain, unka address mujhe de sakte hain? Ji haan. National Motors, 3rd Avenue. National Motors, 3rd Avenue. Chaliye, uncle. Suniye. Hmm? Aap unki rishtedar hain? Ji nahi. I'm something more. Much, much more. I'm his fan. Thank you. Jay! Oh, Jay! Come down. Come here! Tum se niche to aao. Who are you? Come down. Tum utro to sahi. My God. Thank God, tum kal ke accident se bach gaye. Main wahan hospital gayi thi, lekin tum wahan se ja chuke the. Yeah, I left the place a bit early. तुम्हें ऑटो रेस की मुबारकबाद देने आई थी. Honestly, I tell you, you were just terrific. Thank you. तुमने हिंदुस्तान का नाम रोशन कर दिया है. I'm your fan. Please, please, please excuse me. Huh? Hey, hold on. I'm coming with you. सबसे पहले आप ये बतलाइए इतनी अच्छी हिंदुस्तानी कैसे बोल लेती. अरे मैं हिंदुस्तान की रहने वाली लड़की हूँ. मेरे माँ बाप हिंदुस्तानी है. मेरा घर हिंदुस्तान में. You mean Indian? Mm-hmm. हिंदुस्तान में किस जगह? दिल्ली. और तुम कहाँ के रहने वाले हो? मैं आगरा का. आगरा? Oh, how close. सिर्फ 4 घंटे की दूरी है ना? अब मेरा मतलब है दिल्ली और आगरा कितने क्लोज हैं? इतने क्लोज भी नहीं है. आप ठीक ठीक बताइए कौन है, कहाँ की रहने वाली हैं? मैं सुनीता. तुम टेलीविजन नहीं देखते क्या? हाँ कभी कभी देखता. तो अखबार तो रोज पढ़ते हो या नहीं? हुँ? Of course. फिर भी नहीं पहचाना. मैं मिस कॉस्मोस हूँ. मिस कॉस्मोस? यानी कि इस दुनिया में और अगर इस दुनिया के अलावा भी कोई और दुनिया है उसकी सबसे ज्यादा खूबसूरत लड़की होने का इनाम मुझको मिला है. और तुम हो भी. सच? मेरा मतलब है मैंने आज तक जितनी लड़कियां देखी हैं उन सबसे खूबसूरत तुम हो. Really?
Really? Oh. Please leave me. जी, अभी कुछ और कहना बाकी है आपको? सिर्फ एक चीज, ये कि मैं अपने लखपति बाप की इकलौती लाडली बेटी हूँ, प्लीज मुझे तंग मत करो। एक लखपति बाप की इकलौती बेटी मुझसे इतना मेलजोल क्यों बढ़ाना चाहती? इसलिए कि तुम मुझे अच्छे लगते हो। और हो सकता है कि मुझे तुमसे प्यार हो जाए। प्यार? शायद हो जाए। मुझे आपसे? आपको हो सकता है, लेकिन मेरी तरफ से गुड बाय। उफ। ये क्या बदतमीजी है, मुझे छोड़कर क्यों चले आए? इसलिए कि मेरी तुम्हारी बातचीत पहली मुलाकात में खत्म होनी चाहिए। लेकिन होगी नहीं। क्यों नहीं होगी? इसलिए कि मेरे घर में बहुत सारी मोटर कार्स है। So what? इतना भी नहीं जानते? जब गाड़ी खराब होती है, बंद होती है, तो फिर किसकी जरूरत होती है? किसकी? तुम्हारी। मुझे तुम जैसे एक्सपर्ट मैकेनिक की जरूरत है, हमेशा के लिए। आई एम सॉरी मैम साहब। अगर मेरा पीछा छोड़ दो। अच्छा, बाद में याद करोगे। गुड बाय जे, इट वाज नाइस मीटिंग यू। हियर गो। मतलब है तुम होश में थी? तो तुम समझ रहे थे मैं डूब के मर जाऊंगी? तुम नहीं जानते कि मैं चैंपियन स्विमर हूँ। यू आर ए चैंपियन ब्लफर। एंड यू आर ए चैंपियन डफर। बुद्धू। शट अप। ए, तुमने मुझे क्यों बचाया था? तुम्हारी जगह कोई भी होता मैं उसे बचा लेता। अच्छा, किसी को भी बचा लेते? ए मैम साहब, आप एक बड़े घर की लड़की हैं, आपको बैठने के लिए तख्त चाहिए, पहनने के लिए ताज चाहिए, मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ? मुझसे तुम्हें क्या चाहिए? न ताज चाहिए, न तख्त चाहिए, न ताज चाहिए, न तख्त चाहिए, तेरा प्यार चाहिए, हर वक्त चाहिए, तेरा प्यार चाहिए, न ताज चाहिए, न तख्त चाहिए, तेरा प्यार चाहिए, चाहिए।
क्या तू मेरा धर्म हुई थोड़ी सी सिर्फ 5 मिनट I'm so sorry. It's all right. लेकिन जानते हो क्यों? क्यों? मैं तुम्हारे साथ सारी दुनिया की सैर करूंगी. अच्छा? हाँ, ये देखो टिकट. My God. लेकिन मैं तो तुम्हारे साथ नहीं जा सकूंगा. क्यों? नौकरी जो है. तो छुट्टी मांग लो. छुट्टी नहीं मिल सकती. छुट्टी नहीं मिलती तो नौकरी छोड़ दो. हाँ? तुम मेरे लिए इतना नहीं कर सकते. हाँ? ठीक है, नौकरी छोड़ी. नौकरी छोड़कर फिर क्या करूंगा? प्यार मुझसे. अच्छा जी. इतना? इतना नहीं. इतना? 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 अच्छा तो फिर आ जा मेरी जान. यस Yes. Right. Right. Hey, follow up the contact. Huh? Good morning, sir. Oh, hello, Jack. Good morning. Sir, accident ke baad main theek to ho gaya hu, lekin puri tarah theek nahi hua. With your kind permission, agar kuch din chutti lekar aur aaram kar lu. Magar aaram karne ki tumhe fursat kahan milegi? Khaas karke dusre accident ke baad. Dusre accident? Aur bada hi khoobsurat accident. Miss Cosmos, Miss Sunita. आप जानते हैं? अपने यहाँ काम करने वालों के बारे में सब कुछ जानना हमारा फर्ज है. तो मुझे कितने दिन की छुट्टी मिल सकती है? जितनी तुम चाहो. सिर्फ एक बात का ख्याल रखना, तुम्हारा पेशा बहुत खतरनाक है. हर कदम पर कोई खतरनाक उड़ा सकता है. दिमाग से काम लेना, दिल को बचाना. Thank you for the tips. एक टिप और. जहां भी जाओगे, जो भी करोगे, अपने अंकल को हमेशा कॉन्टेक्ट में रखना. Right, sir. Best of luck. Thank you, sir. आराम जरूर करना, लेकिन ज्यादा मत करना. Don't worry, sir. Goodbye, sir. Goodbye. नसीब होते हैं. हाय हाय हाय, आप जिसके करीब होते हैं,
नसीब होते हैं। दिल हमारा तुम्ही से टकराया, दिल हमारा तुम्ही से टकराया, दिल हमारा तुम्ही से टकराया, चलते नहीं मैडम, केला नहीं हूँ। आप लोग हिंदुस्तानी? जी हाँ। हनीमून के लिए आए? बेस्ट ऑफ लक। अभी तो शादी भी नहीं हुई। शादी नहीं हुई, फौरन कर डाली, ना जाने कब क्या हो जाए। थैंक यू, बाय। कितनी खूबसूरत जगह है वो। ठीक है, लेकिन मुझे तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। जब से तुम्हें देखा है। लेकिन मुझे तो बहुत प्यास लगी है। मैम साहब, जब भी तुमसे प्यार की बात करता हूँ तुम्हें प्यास लग जाती है। कॉफी से बुझेगी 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 बुझेगी। इंटरपोल एजेंसी को खबर कर दो। Thank you.
Good morning. Yes? Interpol agency? Wong? Sunita? Aapka naam Sunita hai? Ji. Aapka phone? Mera? Hello? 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 Miss Sunita. हाँ कौन बोल रहा है? खतरा. क्या? हांगकांग फेरी सर्विस में तुमने जो कुछ भी सुना था उसे भूल जाओ, वरना तुम जिसे चाहती हो वो जिंदा नहीं रहेगा. इस वक्त हमारे कब्जे में है. झूठ, बिल्कुल झूठ. तुम झूठ बोलते हो. उसे यकीन नहीं आता. तुम बताओ. सुनीता जी, जी लेकिन तुम, मैं तुम जहाँ वहीं रहना, कहीं मजा ना डूबो. जी रुक क्यों गए? क्या हुआ, बोलते क्यों नहीं? जी भूल जाओ उसे, और सिर्फ इतना याद रखो कि तुमने जो कुछ भी सुना वो तुम्हारी जबान से बाहर ना निकले. मिस, मैं मोहनलाल सक्सेना हूँ. इंटरपोल ऑफिसर. हाउ डू यू डू? मैं कोई खिदमत कर सकता हूँ आपकी? जी जी नहीं, शुक्रिया. अभी आपने जो टेलीफोन पे बात की उससे मुझे ऐसा लगा कि आप बहुत परेशान हैं, घबराई हुई. नहीं तो कुछ भी नहीं. देखिए, जो भी बात हो आप बेखट के मुझसे कह सकती हैं. हमारा काम ही है आपकी सेवा करना. थैंक यू. मैं सिगरेट पी सकता हूँ? चा सॉरी, मेरा अपना ब्रांड है. ओके. Allow me. Thank you. Lighter है.
ये क्या, मेहमान के साथ ऐसा सलूक किया जाता है? लेकिन बॉस इसने अभी अभी मारपीट और खून खराबे से मुझे सख्त नफरत है। शराफत और इंसानियत से काम लेना मेरा पहला असूल है। बैठ जाओ मिस्टर जय, तुम लोग जाओ। बॉस याद मत खतरना गो। क्या पियोगे मिस्टर जय? मैं शराब नहीं पीता। गुड, मैं भी नहीं पीता। शराब पीकर इंसान होश में नहीं रहता। आप हैं कौन? ये कोई नहीं जानता, और तुम्हारे लिए भी ना जानना बेहतर होगा। लेकिन मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं मुझे यहाँ किस लिए लाया गया है और कब तक मुझे यहाँ रहना पड़ेगा। जब तक हमें सुनीता को खामोश रखने का कोई और रास्ता नहीं मिलता। बदकिस्मती से वो एक ऐसा राज जान गई है जिसका जाहिर होना हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। किसी को हमेशा के लिए खामोश करने का एक ही तरीका है, खत्म कर देना। मिस्टर जय, तुम सुनीता से प्यार करते हो? लड़कियों से प्यार बेवकूफ लोग करते हैं। और अकलमंद हो लालच से। और सुनीता करोड़पति की एक गलौती बेटी। गुड, तो तुम्हें दौलत चाहिए? दौलत। और आपको क्या चाहिए? सुनीता की मौत तुम्हारे जरिए। कीमत? जो तुम चाहो। 50,000 अमेरिकन डॉलर्स। मंजूर। % एडवांस बाकी जब तुम सुनीता को हमारे हवाले कर दोगे। आपको यकीन है मैं आपको धोखा नहीं दूंगा? आज तक मुझे किसी ने धोखा नहीं दिया। जिसने कोशिश की वो जिंदा नहीं रहा। गुड बाय, गुड लक। थैंक यू। वोंग, हमारे आदमी कहाँ है? रेडियो कार में, इंटरपोल एजेंसी के सामने। कांटेक्ट करो, जैसे ही जय सुनीता को लेकर बाहर निकले दोनों को खत्म कर दो। ओके। डोरस्टेप कॉलिंग स्टैंड बाय फॉर इंस्ट्रक्शंस। अटेंशन, जैसे ही जय सुनीता को लेकर बाहर निकले दोनों को खत्म कर दो। सुनीता? जय, तुम ठीक तो हो ना? बिल्कुल ठीक। ओ जय, मैं डर गई थी। वो टेलीफोन किसका था? हेलो जय। हेलो, आप जय को जानते हैं? बहुत अच्छी तरह, मैं जय का अंकल हूँ। ओह हेलो अंकल, सुनीता मिस कॉस्मस। मैं जानता हूँ अंकल, एक खास बात के लिए शायद आपकी मदद की जरूरत पड़े। ये भी जानता हूँ। अरे अंकल, सब कुछ जानते हैं। अच्छा अंकल, फिर मिलेंगे। चलो सुनीता। टैक्सी। Taxi.
दूसरा निकालो। फंस गया। निकालो। मेरे लल्लू का बॉल। गुड इवनिंग मिस्टर वोंग। कौन? जिसे तुम लोगों ने खत्म करना चाहा, लेकिन कर नहीं सके। जय, लेकिन तुम्हें हमारा टेलीफोन नंबर कैसे मालूम हुआ? दोस्तों और दुश्मनों का टेलीफोन नंबर पता करना मेरी खूबी। बहुत खूब मिस्टर जय। ओ हेलो बॉस। बोलो। को गोली मार दीजिए और नए आदमी रखिए जो जरा होशियार और अकलमंद हो। तुम्हारी तरह? जी हाँ। इसका मतलब है तुम अब भी सौदा करने के लिए तैयार? यकीनन, एडवांस ले चुका हूँ, बाकी रकम भी तो वसूल करनी है मुझे। सुनीता कहाँ है? मेरे कब्जे में। तुम कहाँ से बोल रहे हो? जी टेलीफोन से। बहुत खूब, मैं अपने आदमियों को रकम देकर किस जगह भेजूं? जहाँ आपके आदमी फिर से गलती ना करें। सुनीता, यहाँ से जान बचा कर भागने का रास्ता मिल गया है। क्या? एक ही रास्ता है, शिप। मैं 2 टिकटें खरीद लाया हूँ और शिप 2 बजे हिंदुस्तान के लिए रवाना होगा। लेकिन जहाज से क्यों, प्लेन से क्यों नहीं? ओफो, तुम नहीं समझती, हम लोग प्लेन से जाएंगे, वो लोग एयरपोर्ट पे मौजूद होंगे। कौन? वही जिनके लिए तुम्हारा जिंदा रहना खतरनाक है। सुनीता, एक बार तो तुम उनके हाथों से बच गई, लेकिन वो लोग दूसरी बार गलती करने वाले नहीं। पर उन लोगों को पता भी नहीं चलेगा हम लोग मामूली पैसेंजर्स की तरह शिप में ट्रैवल कर रहे हैं। फिर भी न जाने क्यों मुझे डर लगता है। मेरे होते हुए जय,
तुम मेरी वजह से अपनी जान क्यों खतरे में डालते हो? मुझे क्या मालूम? मगर उसने तुमको आग क्यों मारी? वो तो मैंने भी देखा लेकिन मैं उसे जानता भी नहीं। अरे क्यों मैडम लोला को जान देना, वो लोग इस दुनिया से चले जाते हैं। क्या मतलब? मतलब अभी जो आपने कॉफिन देखा ना, वो मैडम लोला के पांचवे हस्बैंड की लाश थी। और जब कब्रिस्तान से मैडम लोला वापस आएंगे ना, तो अपने छठे हस्बैंड की तलाश शुरू कर देंगे। अरे हाँ, शायद इसीलिए मैडम लोला आपको। ये है कौन मैडम लोला? हाँ, थैंक यू। ए आई वांट टू से ब्रेड। ए वेट, कम हियर बे, आई वांट यू ना ब्रेड। ब्रेड माय ब्रेड। ये केवल लॉक कर लो, मैं भी उसका पता लगाता हूँ। नहीं जय, मुझे डर लगता है, मैं तुम्हारे साथ रहूंगी। कब तक? हर वक्त, रात दिन, जब तक जहाज किनारे नहीं लगता। ओ सुनीता, ये कैसे हो सकता है? देखो दिन की बात और है, पर रात को इसके लिए कम से कम हमें शादीशुदा होना चाहिए। मजाक मत करो जय, मेरी जिंदगी खतरे में है। और तुम मेरी जिंदगी हो, इसलिए खतरे को मैं तुम्हारे पास भी नहीं आने दूंगा। देखो आराम से यहां बैठो, कोका कोला पियो। जय, हम लोग यहां से भाग नहीं सकते, चुप कैसे किसी लाइफ बोट में बैठ के? हाँ, कैसी बातें करती हो, बीच समंदर जहाज है और जहाज में मेरी जान का दुश्मन, और उस जान के दुश्मन की जान का दुश्मन मैं हूं। लेकिन अपनी जान खतरे में नहीं डालना, प्रॉमिस करो। उससे डरने का? अपनी हिफाजत करने का, मेरी खातिर, प्लीज। ओके, प्रॉमिस। लेकिन एक बार उस खतरनाक आदमी से जरूर मिलूंगा। क्यों? उसका शुक्रिया रहता मेरे लिए। क्या? हाँ, ना तुम डर के भागती और ना मेरे इतने करीब आती। तुम कभी किसी बात में सीरियस हुए हो? हाँ, मोहब्बत में। आओ चलो। यहाँ तो कोई भी नहीं है। देखो तुम अंदर से कैबिन लॉक कर लेना। हाँ, गुड नाइट। गुड नाइट। हेलो मिस्टर वोंग। हेलो जय। कब आए? तुम्हारा मैसेज मिलते ही, मुझे बॉस ने भेजा है। ये क्या? तुम्हारे बॉस से मैंने सुनीता की जिंदगी का सौदा किया था, अपनी मौत का नहीं। योर बॉस इज अ डबल क्रॉस। जय शट अप। बाकी की रकम कहाँ है? मेरे पास है, उसे डबल कर दो।
क्यों? क्योंकि तुम्हारे बॉस ने मुझे डबल क्रॉस किया है, और याद रहे सुनीता इस वक्त मेरे कब्जे में है, मेरी मदद के बगैर उसे कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। ठीक है, तुम्हारी पेमेंट डबल होगी, लेकिन सुनीता की मौत के बाद ये काम जल्दी हो जाना चाहिए। नहीं मिस्टर वांग, ये काम जल्दी नहीं हो सकेगा। जहाज का मामला है, यहाँ से खूनी का बचकर निकलना बहुत मुश्किल है। मैं किसी ऐसे तरीके की तलाश में हूँ जिसे सुनीता की मौत एक्सीडेंट समझी जाए। तो फिर एक्सीडेंट के बाद मुझे बदला, पेमेंट के लिए। थैंक यू। Lola, Lola, कौन हो तुम? पी के मरे? कौन पी के मरे? मेरा नाम है पीटर कुमार मरे, MURRAY। अजीब एंग्लो इंडियन नाम है तुम्हारा। अजीब, मैं भी एंग्लो इंडियन हूँ। साफ साफ बताओ कौन हो तुम? साला। क्या? हाँ, कैप्टन का, इस जहाज के कैप्टन का साला। कैप्टन टाउनसन? मेरे सिस्टर का हस्बैंड। ओह, पर तुम मेरी कैबिन में क्यों आए? लोला की तलाश में। लोला? ये क्या चीज है? क्या चीज है? हाय, 36, 22, 38। आपने तो उसे डांस करते हुए देखा था। बेली डांसर? हाँ, माय स्वीट हार्ट, माय बम्बीना, कहाँ गायब हो गई? मैंने उसे हर केबिन में छान मारा। पर तुम मेरी केबिन में किस तरह आए? यहाँ ताला लगा हुआ था। ताला? आई एम कैप्टन का साला। डुप्लीकेट चाबियां, हिज मास्टर्स कीज। देखो, मुझे आराम करना है, तुम भी जाकर आराम करो। ओह, मैं क्या आराम करूंगा? मेरे लिए तो आराम हराम है जब तक ये लोला का पता ना चल जाए। मिंद्रा, कैप्टन के रूप में देखा उसे? कैप्टन? नहीं, वहां तो नहीं देखा। वैसे लड़कियों के मामले में वो भी महा चालू है, जलील, कमीना, कुत्ता। थैंक यू फॉर द चेक। आई मस्ट चेक आउट। मेरी लड़की में आग लगता है। ये बदतमीजी नहीं, मैग्नीफाइंग ग्लास है। इससे हर चीज 10 गुनी बड़ी दिखाई देती है। वाह, कितनी बड़ी है! वाह, तुम क्या देख रहे हो? मोहब्बत, लव। 1% होगी तो मुझे 10% नजर आएगी। मैं भी तुम्हारे आंख देख रही हूँ। सच? मेरी नीली आंखों में कुछ दिखाई दे रहा है? हाँ, चप्पल खाने की तमन्ना। मंजूर, चश्मे बद्दूर, मारो चप्पल। लोला, कौन बोला है? ये चीनी आंखों वाला कौन? हैंडल द कैप। माय नेम इज पी के मरे। अगर फिर कभी लोला के नजदीक आने की कोशिश की तो बिन पी के मरे। नाउ गेट आउट। I will see to it.
हैंडसम, कितनी देर हुई तुम्हें यहाँ आए? तुम्हें मालूम था मैं यहाँ आऊंगा? मुझे यकीन था। यकीन की वजह? मर्दों की आदत। अगर एक खूबसूरत जवान लड़की किसी आदमी में दिलचस्पी ले तो वो मिले बिना रह नहीं सकता, खासकर वो लड़की अगर लोला हो। लोला इतनी अच्छी लगी तुम्हें? वरना मैं यहाँ आता? लेकिन वो भी खूबसूरत है, जवान है। जब वो तुम्हारे साथ थे तो तुम मुझसे नजरें बचा रहे थे। जानती हो क्यों? जानना चाहती हूँ। वो समझती है मैं उसे चाहता हूँ। और तुम क्या चाहते हो? दौलत, कम से कम $5,00,000। उस लड़की से? उसकी जिंदगी का सौदा करके। किससे? ये तुम अच्छी तरह जानती हो। मैं? किससे? जिसने तुम्हें मुझसे इश्क करने के लिए भेजा है। तुम जितने हैंडसम हो उतने खतरनाक भी, और तुम जितने खूबसूरत हो उतने चालाक। लोला, एक खूबी और है तुम्हें। वो क्या? अपनी खूबियों को कैश करना खूब जानते हो। और मिस्टर वांग का कैश देने में जवाब नहीं। मिस्टर वांग? हाँ हाँ, मैं लोला बोलती हूँ। मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। इसी बात, आप अकेले हैं? बिल्कुल अकेला हूँ लोला डार्लिंग। बिल्कुल अकेला। तुम अंदर कैसे आ गई? मैंने तो केबिन अंदर से लॉक कर रखा था। भूल गए होंगे, दरवाजा खुला था। ये सब कुछ भुला देती। और ये भी है कोई ऐसा आदमी जो लोला को देखकर होश में रहे? है। कुछ देर पहले मैं उसकी बाहों में थी। किसकी? मिस्टर चेक। कुछ मालूम हुआ? मेरा ख्याल है वो सब कुछ जानता है। क्या जानता है? जो मैं भी नहीं जानती, सिर्फ तुम जानते हो। वांग, मैं जानना चाहती हूँ तुम कौन हो और क्या हो। लोला डार्लिंग, प्लीज हैव अ ड्रिंक, हैव अ ड्रिंक। मैं इतनी पिया। प्लीज। मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं? नहीं, और तुम्हारा भी कोई जवाब नहीं डार्लिंग। स्वीटी। नो बॉम। लोला डार्लिंग, आज मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। ओह यस। हाँ, मेरे नजदीक आओ ना डार्लिंग। ओह या। लोला डार्लिंग, देखो तुम मेरे बाल खींचोगी तो मैं बदला तुम्हारे गाल से लूंगा। डार्लिंग। ओह वांग, जब वांग। प्लीज डार्लिंग। ओह। आई एम सॉरी। तुमने तो मेरी नाक ही तोड़ दी। तुमने मेरे पैर को गुदगुदी क्यों की? मैंने? अब मुझे अपने कैमरे वापस जाना चाहिए। लोला, तो सुबह चली जाना। No, तुम्हारे अंदर इतनी हॉर्स पावर? कोई बात नहीं, मेरे कैबिन में चलो, वहां तुम्हें कोई हाथ नहीं लगाएगा सिवाय मेरे।
क्या है? तुम्हारी मौत। फिर आना अभी फुर्सत नहीं है। तुम मेरे केबिन में क्यों आए? लोला को ढूंढने। किसने भेजा तुम्हें यहाँ? मेरे गुरु जी ने, मेरे उस्ताद जी ने। कौन है वो? मजनू, उनकी लला थी मेरे लला। आज मैंने पॉप किए आउट हो रहा हूँ। तुम मरने वाले हो। यानी मैं अमर हो जाऊंगा। बात खूब, दुनिया कहेगी पी के मरे। आज तो वाकई पी के मरे। नमरा, इसके बाद जो कुछ भी करना होगा उसकी जिम्मेदारी तुम पर। सर मैक्स, बेस्ट ऑफ लक। थैंक्स। गुड इवनिंग। बहुत होशियारी से काम लिया, कामयाब हो जाओगे। श्योर, बस आपकी दुआ चाहिए। सुनीता, सुनीता। क्या हुआ इसे? सुनीता, क्या हो गया तुम्हें? कुछ नहीं। फिर ये बदली बदली क्यों नजर आ रही हो? क्या मतलब? मतलब ये कि तुम उससे दूर क्यों भाग रही हो? मूड की बात है। कभी कभी दिल चाहता है बिल्कुल चुप रहूं, किसी से कुछ भी ना कहूं। अपनों से भी नहीं? कभी कभी अपने भी दुश्मन जैसे लगने लगते हैं। क्या हुआ तुम्हें? तुम छोड़ दो मुझे। अरे अरे क्या हो गया भाई? क्या बात है? Some VIP is coming. Richest man in the world. Richest man in the world. Welcome on board, sir. Thank you, Captain. आप जैसा ग्रेट आदमी हमारी शिप में ट्रैवल करे, ये हमारी खुशकिस्मती है। और गुड लक। ग्रेट सिर्फ वो है, आदमी तो मट्टी का एक खिलौना है। नर्स, ओ मणि पद्मा हो। Thank you.
कैप्टन, मेरी सारी जिंदगी की मेहनत और खोज का नतीजा 39 बॉक्सेस में बंद है जो कि मेरे साथ आपके शिप में जाएंगे। उनमें हजारों बरस पुरानी मूर्तियां, सदियों पुरानी कला के वो नमूने हैं जो मुझे जान से भी ज्यादा प्यारे हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि उन बॉक्सेस को मेरी आंखों के सामने लोड किया जाए। आप बिल्कुल फिक्र न करें, मैंने खास इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि इफ यू प्लीज कैप्टन, मैं इस मामले में अपनी आंखों के सिवा किसी पर भरोसा नहीं करता। एज यू विश सर, एज यू विश। आप तो इस तरह घबरा गए जैसे इन बॉक्सेस में मूर्तियां नहीं जिंदा आदमी हो। नौजवान, तुम्हें पता नहीं तुम क्या कह गए, क्योंकि तुम ना समझ हो, नादान हो। जब मेरी उम्र के होगे तब समझोगे कि ये जीते जागते इंसान आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन बेजान मूर्तियां सदियों तक अमर रहती हैं। ओह, यू मीन फलसफा। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू। डॉक्टर? यस सर, यस सर। दिस वे सर। हमारा मुलुक इंडिया, हमारा साउथ इंडिया, आज से हम तुम्हारा फ्रेंड। मैं आप सब लोगों की फोटो ले सकता हूँ? एक साथ या अलग अलग? एज यू प्लीज। अच्छा तो लो, मैं ऐसा करता हूँ, मैं एक एक करके सबकी फोटो लूंगा। आप लोग यहाँ आइए प्लीज, ऑन द साइड यहाँ आइए। रेडी? ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल, व्हाट ब्यूटिफुल लेग्स। मरे तुम अभी तक नहीं मरे? मर ही तो रहा हूँ, डे बाय डे, इंच बाय इंच तुम पर। प्लीज गेट आउट ऑफ माय वे। लोला, तुमने अभी तक अपना छठवां पति चुना तो नहीं? क्या मतलब? मतलब ये कि मैं तुम्हारा सिक्स्थ हस्बैंड बनना चाहता हूँ। देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, असली हीरे की एंगेजमेंट रिंग। ये रिंग है? Yes, it is a mini ring. इसमें कोई हीरा तो नहीं है? Hold on, hold on. देखो, कुछ नजर आया? नहीं। जब तुम्हें मेरा प्यार नजर नहीं आया तो हीरा कैसे नजर आएगा? You. Oh, wrong with the wind. Hey, mister. ये क्या बदतमीजी है? तुम हमें छोड़कर यहाँ क्यों चले आए? मैं जिसके लिए आया था वही मुझे छोड़ के चली गई। चलो आइडिया, मैं तुम्हारी फोटो लूंगा, लोला जलेगी, शी विल बर्न।
Come here. I will take a dramatic pose. Come. Hurry up. Sir, आ गया. No, open. Lovely pose. ठहरिए. मैं आपको इससे भी best angle बता दूँगा. Sure. तुझे हमने चाहा अपना समझकर, मगर तूने मारा तबला समझकर। कोई बात नहीं, हम तो लेंगे सबकी बलाएं, हम तो देंगे सबको दुआएं, हम तो लेंगे सबकी बलाएं, हम तो देंगे सबको दुआएं। इनमें कोई ब्यूटीफुल, कम ऑन नाउ, इनमें कोई वंडरफुल, रियली, इनमें कोई चार्मिंग, इनमें कोई डार्लिंग, ये ला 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 ला, हम तो लेंगे सबकी बलाएं, हम तो देंगे सबको दुआएं। तो गोरी मैडम है, हम तो सबके नौकर हैं, यूं समझो एक जोकर है। ये ला ला ला, हम तो लेंगे सबकी बलाएं, हम तो देंगे सबको दुआएं, हम तो लेंगे सबकी बलाएं, हम तो देंगे सबको दुआएं। What? Escaped? इतना सख्त पैरा होते हुए कैसे निकल गया? Oh, shut up! I don't want to hear any excuse. सुना तुमने क्या खबर हो गया? Yes, sir. अगर वो जल बिहार तक पहुंच गया तो हमारी सारी कोशिशें, सारे प्लान फेल हो जाएंगे। तुम जल बिहार को रेडियो मैसेज दो कि वो जहां भी हो सबसे नजदीक पोर्ट की तरफ मुड़ जाए और वहां पहुंच के हमारे दूसरे ऑर्डर का इंतजार करे। कॉलिंग बटलर पिंटो, रिपोर्ट टू द कैप्टन इमीडिएटली। दिस इज द 10th कॉल फॉर बटलर पिंटो। पिंटो, रिपोर्ट टू द कैप्टन इमीडिएटली। बड़े ताज्जुब की बात है सर, 8:30 बजे के करीब पिंटो ड्रिंक्स लेकर ऑफिसर्स के कमरे में गया था, तब से उसका कोई पता नहीं। What nonsense! इस समंदर में जहाज है, पिंटो क्या हवा में उड़ गया? जाओ फिर से अच्छी तरह तलाश करो, वो जरूर शराब पी के कहीं बेहोश पड़ा होगा। May I help you, Captain? मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ। Who are you? वैसे तो मैं भी आपके जहाज पर एक मुसाफिर हूँ। May I have your passport, please? Sure, sir. Here it is. बड़े अफसोस की बात है आपने मुझे पहचाना नहीं अंकल। ओ जय,
तुम तो बिल्कुल ही बदल गए हो। वक्त और हालात के मुताबिक बदलना ही पड़ता है अंकल। आज मैं आपसे बहुत जरूरी बातें करने आया हूँ, लेकिन इससे पहले पिंटो के बारे में पता लगाना बहुत जरूरी है, क्योंकि मेरे ख्याल में उसका इस तरह अचानक गायब हो जाना आने वाली मुसीबत के लिए इशारा है। क्या मतलब? ये बाद में बताऊंगा, इस वक्त मैं आपकी इजाजत चाहता हूँ कि पिंटो को ढूंढ सकूं। सर ऑफिसर सर ग्यारह तरह की मदद करो। थैंक यू सर। नॉक नहीं करते मिस्टर जय? सॉरी, मैं समझा ये केबिन लोला का है। बिल्कुल ठीक समझे आप, ये केबिन लोला का ही है। लेकिन ताज्जुब है कि चाबी तो उसने मुझे दी थी। मिस्टर वॉन्ग, एक ताले की दो चाबियां भी तो हो सकती हैं। कम से कम इस केबिन की तो है। क्या ढूंढ रहे हो तुम? जो ढूंढ रहा हूं अभी तक मिला नहीं। तुम्हें यकीन है कि वो इसी केबिन में है? क्या जो तुम ढूंढ रहे थे? हो सकता है मिस्टर वॉन्ग, और नहीं भी। डार्लिंग, अपने डार्लिंग के सामने मुझे डार्लिंग कहोगी तो ये नाराज हो जाएंगे। वॉन्ग? यस वॉन्ग। ओके गुड नाइट। जय प्लीज बिलीव मी डार्लिंग, इनका मुझ पर कोई हक नहीं है। और मेरा? तुम चाहो तो हो सकता है। एक्सक्यूज मी, गुड नाइट, बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू। ओके मेरा भी गुड नाइट। अंदर आओ ना। अंदर? फिर कभी आऊंगा। बात ये सुनीता, तुम मेरी जान के दुश्मन। सुनीता, तुम जैसा जलील और धोखेबाज कोई हो ही नहीं सकता। मिस्टर वॉन्ग से कितने ने सौदा किया है मेरी जिंदगी का। तुम्हें कैसे पता चला? मैंने खुद देखा जब तुम उससे हाथ मिलाकर अपना सौदा पक्का कर रहे थे। नहीं सुनीता, तुमने बिल्कुल गलत समझा। निकल जाओ यहाँ से।
गेट आउट। सुनीता प्लीज मेरी बात तो सुनो, मुझे मौका तो दो मेरा खून करने का। सुनीता क्यों ना मुझे ठहरो। सुनीता कहाँ जा रही? सुनीता सुनीता होश में आओ। सुनीता सुनीता मिस सुनीता मिस सुनीता फीलिंग बेटर? मच बेटर थैंक यू। मिस्टर जय को तलाशी लेने की इजाजत मैंने दी थी। मेरे कैबिन की तलाशी? हर कैबिन की। लेकिन किस लिए? मिस सुनीता जहाज में बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जो मुसाफिरों को नहीं बताई जाती, खासकर उन मुसाफिरों को जो अपने हम सफर को अपना कातिल समझते हैं। कैप्टन ये बहुत खतरनाक आदमी है, इसकी किसी बात पे यकीन न कीजिएगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ मिस्टर जय से आपको कोई खतरा नहीं। मगर कैप्टन इनसे आपको डरने की कोई जरूरत नहीं, मैं शिप का कैप्टन और आप मेरी हिफाजत में हैं। कम इन। कैप्टन सर। व्हाट इज इट? हमारा रेडियो ऑफिसर। क्या हुआ उसे? ही इज डेड। व्हाट? एक्सक्यूज मी। सुनीता कैबिन अंदर से लॉक रखना, बाहर मत जाना। डॉक्टर को बुला जल्दी। मैं आई हेल्प यू? मैं कुछ मदद कर सकता हूं? मैं डॉक्टर हूं। डेड सेरेब्रल थ्रोम्बोसिस, चेहरे से साफ जाहिर है कि इसे बहुत पुरानी दिल की बीमारी है, दौरा पड़ा और खत्म हो गया। इससे पहले कब दौरा पड़ा था कैप्टन? कभी नहीं। आपको शायद मालूम नहीं जहाज के हर अफसर का हर महीने मेडिकल चेकअप होता है। जाओ जहाज के डॉक्टर को फौरन लेकर आओ। यस सर। दुनिया के किसी भी डॉक्टर की राय वही होगी जो मेरी है, सेरेब्रल थ्रोम्बोसिस। गुड नाइट जेंटलमैन। इट्स ए मर्डर। तुम्हारे रेडियो ऑफिसर का खून हुआ है। खून? और वो भी किसी एक्सपर्ट के हाथ। निशान देख रहे हैं आप? देखने में एक मामूली सा निशान है, यह एक खास नस होती है जिस पर चोट लगते ही फौरन आदमी की मौत हो जाती है। तुम्हें यह सब कैसे मालूम कैप्टन? बटलर पिंटो कितने बजे से आए? ठीक 8:30 बजे वो इसी कैबिन में ब्रांडी लेकर आया, उसके बाद से लापता है। क्योंकि उसने खूनी को देख लिया था। क्या मतलब? जिस वक्त खूनी ने वार किया ठीक उसी वक्त पिंटो भी इस कैबिन में दाखिल हुआ, और ब्रांडी का गिलास पिंटो के हाथ से गिर कर टूट गया। कैप्टन साहब जानते उस वक्त टाइम क्या था? 8:35। तुम्हें कैसे पता? आप खुद देख सकते हैं, रेडियो ऑपरेटर के गिरते ही उसके हाथ की घड़ी का शीशा टूट गया और घड़ी 8:35 पर रुक गई। लेकिन खून किसने किया, क्यों किया, आखिर कोई वजह भी तो होनी चाहिए। देयर मस्ट बी सम मोटिव। वजह ये है, आखिरी रेडियो मैसेज 20:32 8:32 पर आखिरी मैसेज नोट किया गया। क्या मैसेज? पता नहीं, बेचारा ऑपरेटर मैसेज नोट करने से पहले चल बसा। अभी पता चल जाएगा क्या मैसेज। कैप्टन गलती कर रहे हैं आप। क्या मतलब? मैसेज नोट करने से पहले ऑपरेटर का खून हुआ, इसे साफ जाहिर है कि खूनी को इस मैसेज के बारे में पहले पता चल चुका है। इम्पॉसिबल, पहले खबर रेडियो ऑफिसर को मिलती है। कैप्टन शिप के अंदर दूसरा छुपा हुआ ट्रांसमीटर भी हो सकता है। क्या? यस। ये मैंने नहीं सोचा था, इसका मतलब है वो मैसेज खास और बहुत जरूरी होगा। यस कैप्टन,
उसी मैसेज की वजह से ऑपरेटर का खून हो गया, उसी मैसेज की वजह से पिंटो गायब हो गया। We must find out. Come in. Doctor, examine him thoroughly and report to me. Yes, sir. फिलहाल जहाज में यही बताना ठीक होगा कि रेडियो ऑपरेटर की मौत हार्ट फेलियर से हुई। You're right. Oh, Captain. Did anything happen? Oh, the weather is fine. Lovely moonlit night. Enjoy yourself. Good night, ladies and gentlemen. Officer, Captain. Yes. वो रेडियो ऑफिसर क्या वो वाकई? हाँ, बड़ी अफसोस की बात है। उसका हार्ट फेल हो गया। हार्ट फेल? जी। ओह, मैं तो समझी थी। मैं तो आपको खूनी का पता बताने वाली थी। What? हेलो मिस्टर जय, आप यहां अकेले अंधेरे में? अगर यही सवाल मैं आपसे करूं तो मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा, लेकिन यहां नहीं। यहां बहुत अंधेरा है और अंधेरे में आदमी को हमेशा होशियार रहना चाहिए। आइए आइए मेरे साथ। मिस्टर जय, आपके लिए एक बहुत बुरी खबर है। बुरी खबर? हाँ, आपका हमारा सौदा टूट गया है। अब हमें मिस सुनीता की कोई जरूरत नहीं। क्या कह रहे हो मिस्टर वांग? यू नो इट्स ए बिग लॉस टू मी। मुझे माल चाहिए। आई एम सॉरी, जब मिलता था तो आपने लिया नहीं, सौदा डबल कर दिया। अब कुछ नहीं मिलेगा, ना आपकी जरूरत है ना मिस सुनीता की। इस अचानक तब्दीली की वजह जान सकता हूँ? मिस्टर जय, जिंदगी का मजा तब्दीलियों में ही है। यू आर वेरी जोवियल मिस्टर वांग। आपको मालूम है रेडियो ऑफिसर की मौत हो गई है? सुना है बेचारे का हार्ट फेल हो गया। हार्ट फेल? हाँ, सुना है बेचारे को दिल की पुरानी बीमारी थी। आपको भी तो दिल की बीमारी है। मुझे? लेकिन आपकी बीमारी का इलाज मौजूद है। हाय जय। हाय स्वीटी। ओह मिस लोला, गुड जोक, गुड जोक। जोक? जोक। मिस लोला, मिस्टर वांग को अपने साथ ले जाइए, क्योंकि यहाँ अंधेरा है और आदमी को अंधेरे से होशियार रहना चाहिए। गुड नाइट। मिस्टर वांग, व्हाट्स रॉन्ग? कुछ नहीं। होश में आ रहा है। हेलो जय, क्या हुआ? तुम जख्मी कैसे हुए? कैप्टन, कैप्टन मेरा शक सही निकला। पिंटो इज डेड। व्हाट? इट्स ट्रू। आइए मेरे साथ। कैप्टन, मैंने अपनी आंखों से लाश गिरा ली और उसके बाद ही किसी ने मुझ पर वार किया और उसी ने पिंटो की लाश गायब कर दी। इसका मतलब है जाए कि तुम्हारी जान का भी खतरा है। डोंट वरी कैप्टन, आई एम क्वाइट अलर्ट और आइंदा मैं ज्यादा ख्याल रखूंगा। लेडीज एंड जेंटलमैन, मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज। द कैप्टन इज होस्टिंग अ पार्टी टुनाइट टू सेलिब्रेट द बर्थडे ऑफ मिस कॉस्मोस, द सेलिब्रेटेड ब्यूटी क्वीन। ऑल आर कॉर्डियली इनवाइटेड टू अटेंड। Thank you. Ah!
your service, sir. Eh? Who are you? I, why not, Rajat. What are you doing here? Come. Rote ko asana. Ab ja jaga mere ulta latak jana. Swami, jao, Devi ko manao ji. Sunita, kya hua? Kyun ro rahi ho? अरे मैंने इसे मार मार के भगा दिया, अभी डरने की कोई बात नहीं। तो मैं क्या, मैं डर के मारे रो रही हूँ। किस लिए रो रही हो सुनीता? सुनीता, सुनीता। इसलिए कि तुम बहुत अच्छे हो जाए और मैं कितनी बुरी हूँ। Please don't cry. Sunita. मैंने तुम पर शक किया, तुम्हें खतरनाक समझा, अपनी जान का दुश्मन समझा और तुम तुमने मेरी जान बचाई थी। सुनीता देखो थोड़ा पानी पी लो, तुम्हारी तबीयत ठीक हो जाए। प्लीज थोड़ा पानी पी लो। गुड गर्ल। पहले तुम मुझे माफ कर दो। हाँ मैंने माफ कर दिया। कर दिया? लेकिन मैं अपने आप को कैसे माफ करूंगी? सुनीता आई एम सॉरी। सुनीता मेरा एक काम करो कि तुम उस बुढ़े करोड़पति को जानती हो? किसे? वही मिस्टर हॉन जो हमेशा व्हील चेयर में रहता है। देखो वो अपनी केबिन से कभी बाहर नहीं निकलता। सुनीता तो मैं चाहता हूँ आज तुम्हारी बर्थडे पार्टी में वो जरूर शरीक हो। क्यों? ये बाद में बताऊंगा और मैं चाहता हूँ तुम खुद जाकर उसे इनवाइट करो। और अगर वो राजी नहीं हुआ तो? सुनीता की कोई बात टाल सकता है? किस बात की पार्टी? मेरी बर्थडे है, आपको बताया नहीं? नहीं, और ये भी नहीं बताया कि तुम कौन हो? मैं सुनीता, अमेरिका से लौट रही हूँ। वहाँ ब्यूटी कंपटीशन में शरीक हुई थी और आपको यकीन नहीं आएगा, फर्स्ट आ गई। आना ही था। मेरे दादाजी भी यही कहते थे। तुम्हारे दादाजी पेंटर है? वो भी आप ही की तरह आर्ट के बहुत बड़े कदरदान थे। थे? अब तो नहीं है ना। लेकिन आपको देखकर बिल्कुल ऐसा मालूम होता है जैसे मेरे दादाजी फिर से जिंदा हो गए। सुनिए, अगर मैं आपको दादाजी कहूँ तो आप बुरा मानेंगे क्या? बिल्कुल नहीं। ओह दादाजी, तो फिर आज रात को आप पार्टी में आएंगे ना? ओ माय डियर चाइल्ड, अच्छा होता तुम अपनी उम्र के लोगों को इनवाइट करती। मैं ठहरा बूढ़ा अपाहज आदमी। ओ नो दादाजी, आपके आए बिना बात कैसे बनेगी? कौन सी बात? यही, सबके सामने मैं आपका स्वागत करूंगी और सबके सामने आप मुझे आशीर्वाद देंगे। आप दादाजी हैं ना? समझा, तुम नहीं मानोगी। मुझे सबके सामने आना ही पड़ेगा। की महफिल है, रौनक है, बर्थडे केक भी है, मगर जिसकी सालगिरह है वो कहाँ है? ये रही दादाजी, बस आप आ गए तो मेरी सालगिरह कामयाब हो गई। नहीं, तुम्हारी साजिश कामयाब हो गई, मासूमियत की साजिश।
खूबसूरती की साजिश, जवानी की साजिश। Oh, how sweet दादाजी, how sweet दादाजी, how sweet दादाजी, ऐसे न बनो कोई साजिश है। How sweet दादाजी, how sweet दादाजी, ओए ऐसे न बनो कोई साजिश है। मुझे अफसोस है कि तुम जैसे कमसिन नौजवान की मौत मेरे हाथ से हो। किसने कहा? लॉर्ड बुद्धा ने। तुम हमारा राज जान गए, इसलिए मुझे मरना पड़ेगा। अब तुम्हें कोई बचा सकता है? जी हाँ, आपका लॉर्ड बुद्धा।
मिस्टर हन, आप जानते हैं कैप्टन कहाँ है? नहीं तो, तुम कुछ परेशान नजर आते हो, क्या बात है? कोई खास बात नहीं, दूसरे रेडियो ऑफिसर का भी खून हो गया है। खून? दूसरा? दूसरा नहीं, तीसरा। पिंटो को क्यों भूल रहे हैं आप? मैं? ये सब तुम क्या कह रहे हो? मुझे तो कुछ नहीं मालूम। आपको सब मालूम है मिस्टर हन, आज तक आप सबकी आंखों में धूल झोंकते रहे। मैंने तुमसे कहा था ना, मुझे सबके सामने आना ही पड़ेगा। तुम्हारे मिस्टर जय ने मुझे मजबूर कर दिया। बाजा बजाने वालों को इशारा कर दो कि वो हथियार सामने ना लाएं, वरना उनके साथ बेकसूर लोग मारे जाएंगे और साथ ही तुम्हारी सुनीता भी। इसीलिए तो मेरी पिस्तौल आपके सीने पर है मिस्टर हन। इस वक्त सबकी जिंदगी आपके हाथ में है और आपकी जिंदगी मेरे हाथ में। जेंटलमैन, इस वक्त ये जहाज हमारे कब्जे में है। जो लोग जिंदा रहना चाहते हैं वो हमारे रास्ते में रुकावट डालने की कोशिश न करें और इस हाल से बाहर न जाएं। आप क्या करना मिस्टर हंस? सबसे पहले इन बाजे वालों को कैद कर लो, ये अपने आदमी नहीं है। ले जाओ लड़का। डॉक्टर, जख्मी लोगों को सिख वार्ड में भेजो। राइट मिस्टर हंस, लेकिन इसका क्या होगा? ये गार्ड के पैरे में रहेगा वांग, इसकी हमें अभी जरूरत है। चलो डॉक्टर। तुम बहुत खुश नसीब हो जाए, तुम्हारी जिंदगी थोड़ी सी और बढ़ गई। ये थोड़ी सी जिंदगी तुम सबको ठिकाने लगाने के लिए काफी है। तुम्हें जहाज का डॉक्टर है? लेकिन आप तुम इससे बात कीजिए। आयु कैप्चर हो गया है, गैंगरीन हो सकता है, मर सकता है। ओह गॉड गॉड, वेरी गुड वेरी गुड। क्या करते हैं आप?
मेरी वाइफ को मार डालना चाहते हैं। ये जहाज इस वक्त हमारे कब्जे में है, यहाँ का हर पैसेंजर बैंक को ठहर में हमारा कह दिया है। यू अंडरस्टैंड? जय गोलियां कैसे? जय जय तुम्हें क्या हो गया है? तुम्हें क्या हो गया है जय? बोलते क्यों नहीं तुम? बोलते क्यों नहीं जय? डॉक्टर ये लड़की कौन है? आपका पेशेंट होश में होता तो बता देता, ये लड़की इसकी स्वीट हार्ट है। ओ, तब तो इसे यहीं रहना चाहिए। Why? मैं अकेला हूँ, बुरा हूँ, ऊपर कैप्टन की हालत बहुत बुरी है, ना जाने और कितने लोग जख्मी है। मुझे एक असिस्टेंट की जरूरत है। इस मरीज की देखभाल के लिए इसकी स्वीट हार्ट से अच्छा नर्स और कौन हो सकता है? क्या ख्याल है तुम्हारा? लड़की है, हमारा क्या बिगाड़ सकती है? डॉक्टर ये आदमी बहुत ही खतरनाक और चालाक है, किसी हालत में भी केबिन से बाहर न जाने पाए। मेरा आदमी पैर पर रहेगा, इसमें एक ही खूबी है, ये गोली पहले चलाता है और बाद में पूछता है। अंडरस्टैंड? कम ऑन। डॉक्टर होश में आ रहा है। कॉफी कॉफी जल्दी से कॉफी बना के लाओ, पूरा होश में आ जाएगा। कॉफी कॉफी देयर इज द कॉफी कॉफी। कॉफी तो बहुत कच गई है, एक कप उससे भी दे दो। कभी नहीं, ये उन खूनी डाकुओं का आदमी है, मालूम है? तो क्या हुआ, ये तो सिर्फ उसका गुलाम है। अरे ओ, तुम कॉफी पियोगे? जाओ उसे भी एक कप कॉफी दे ही दो। जी जाओ, मैं इसे दे। कॉफी Yeah!
45 degrees southwest. यहाँ पहुंचकर इस जहाज को हम रोक देंगे और इंतजार करेंगे। लेकिन गोल्ड ट्रांसफर करने के लिए कौन सा जहाज या स्टीमर आएगा, इसका मैसेज हमें अभी तक नहीं मिला। मिल जाएगा मिस्टर वांग, करेक्ट वक्त पर। लेकिन इससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि सोना इस जहाज में एग्जैक्टली किस जगह पर रखा हुआ है। अंकल, जहाज में सोना कहाँ रखा है? ओवर। कार्गो होल्ड नंबर 5, मेडिकल बॉक्सेस में, जिन पे रेड क्रॉस का निशान है। रोजर। जे, तुम ये लेकिन सोना है कहां? इसी जहाज में, मगर तलाश करना पड़ेगा। तलाश करने का वक्त नहीं है, क्योंकि गोल्ड ट्रांसफर करने का वक्त फिक्स्ड है जो बदल नहीं सकता। कौन सा वक्त मिस्टर वांग? जो आपने सिर्फ मुझे बताया है मिस्टर हन। और वही वक्त इस 200 करोड़ के खेल की कामयाबी की गारंटी। मैं जानना चाहता हूं मिस्टर वांग, तुम्हें याद है या नहीं, आपने कहा था कि आपके और मेरे सिवाय किसी को मालूम नहीं होना चाहिए। बोलने की जरूरत नहीं, लिखकर बता दो। टाइम बम सेट कर सकता हूं। यस डॉक्टर। Time bomb, best in the world. मेरा हर आदमी best in the world होता है वांग। डॉक्टर, आप सिर्फ 12 घंटे के बाद बॉम्ब का टाइम सेट कर दो, ताकि सोना ट्रांसफर होने के 30 मिनट के अंदर अंदर ये जहाज और इसके सब लोग समुद्र की तह में समा जाएं और हमारे खिलाफ कोई सबूत या गवाह बाकी ना रहे। ऊपर जान का खतरा है, मेरे पास 2 बोतलें और हैं, दोनों पीकर आउट हो जाएंगे, then we'll be safe. नहीं, मुझे वापस जाना पड़ेगा, मैं उन म्यूजिशियंस की तलाश में हूँ। तुम बता सकते हो इस वक्त वो कहाँ है? ऑफ कोर्स, इस जहाज में कौन कहाँ है, कहाँ क्या हो रहा है, मैं सब जानता हूँ। आफ्टर ऑल, आई एम कैप्टन का साला। ये कहाँ है म्यूजिशियंस? कार्गो होल्ड नंबर 3 में। कार्गो होल्ड नंबर 3। Good, good, good. Very good. Sir, चाबी। अब से ठीक 12 घंटे बाद या तो 200 करोड़ का सोना हमारे कब्जे में होगा या हम नहीं होंगे। मिस्टर, हम सब लोगों की जान खतरे में क्यों? क्या कामयाबी में कोई शक है? बिल्कुल नहीं, मगर 200 करोड़ का लालच बहुत खतरनाक है। हम में से कोई भी गलती कर सकता है, कोई भी जल्दबाजी कर सकता है,
लेकिन अब किसी से भी गलती होने की गुंजाइश बाकी नहीं रही। रेडियो रूम में चलकर फाइनल मैसेज का इंतजार करें। यहां से नहीं, इधर से। Get ready with your guns. अरे ये क्या बंदूक टाइप बाजे, बैंग बैंग म्यूजिक। शट अप, एक एक करके तुम लोग बाहर निकलो। सामने दुश्मन का कोई भी आदमी आए उसे खत्म कर दो। अपनी अपनी पोजीशन में जाकर छुप जाओ और मेरे सिग्नल का इंतजार करो। यस सर। ओके सर, सबसे पहले मैं छिप जाता हूँ। टाटा बाय बाय, गुड बाय। गेट क्लास, फॉलो मी। डरो मत, मैं उसको जान से मार डालूंगा। नहीं नहीं, वो तुम्हें जान से मार। नहीं मैं मार डालूंगा। नहीं नहीं, तुम्हें जान से मार अंकल। ओवर। अंकल, कल सुबह 8:30 बजे अब से ठीक 12 घंटे के बाद आप जल विहार को रेडियो मैसेज दीजिए कि सोना उन मेडिकल बॉक्सेस में है जिन पर रेड क्रॉस के 2 निशान हैं। ओवर। मैसेज रिसीव्ड। ओवर। लेकिन वो तो जख्मी था, बेहोश था। और तुम सबकी आंखों में धूल झोंक गया। आप फिक्र ना कीजिए, आखिर वो जाएगा कहां। आओ मेरे साथ। कमान सर,
वो देखो। सोना ले जाने का जरिया भी, वो देखो। फिर देख इस बात की, आप जहां ठहरिए उन पर नजर रखिए, मैं सोना लेकर आता हूं, आओ मेरे साथ। दाद देता हूं, मुझे गायब करवाकर और मेरे हम शक बनकर आप और मिस्टर जय अपने इरादे में कामयाब नहीं हो सके। तो क्या जय और ये मिस्टर आई वाई नटराजन, इंटरपोल एजेंट नंबर वन और नंबर टू, और ये म्यूजिशियंस भी इनके साथ ही हैं। वांग, ये फिर कोई चाल न चले, तुम सारा सोना फौरन ट्रांसफर करो। यस बॉस, एक चाल मैं भी चल दूं ताकि ये कुछ चाल न चल सके। रुक जाओ, खबरदार, डोंट मूव। आई सेड डोंट मूव। चलो मेरे साथ, अगर किसी ने दस दिया
की तो मैं तो गोली छोड़ा दूंगा। तुम जैसी खूबसूरत बला सोने से कम कीमती नहीं। चलो मेरे साथ बॉक्सेस ट्रांसफर करो जल्दी जल्दी। हरे अप प्लीज जल्दी करो जल्दी। बॉस ये आखिरी बॉक्स भी जा रहा है। होल्ड इट। अगर कहें तो इन सबको नहीं डॉक्टर हम शांति के पुजारी हैं। खून खराबे से हमें सख्त नफरत है। इन सबको वहीं रहने दो और तुम चले आओ। गुड बाय मिस्टर इंटरपोल एजेंट। Interpol agent, Baba. Thank you.
रेडियो रूम कॉलिंग मिस्टर जय रिपोर्ट इमीडिएटली। कॉलिंग जल विहार, कॉलिंग जल विहार। जल विहार स्पीकिंग, ओवर। अंकल। यस सनी, तो तुम जान गए हो मिस्टर हंसोई के अंकल कौन है? मैं सब कुछ जानता हूं अंकल, अगर नहीं जानता तो इंटरपोल को शिकस्त कैसे देता? ऐसा गुनहगार दुनिया में पैदा नहीं हुआ जो कानून को शिकस्त दे सके मिस्टर हंसोई। बहस करने का वक्त नहीं है अंकल, मेरी पैदाइश की बात छोड़कर अपनी मौत का इंतजार कीजिए। जिसमें सिर्फ 20 सेकंड बाकी रह गए हैं। कुंडलियां बदल चुकी हैं, जो मेरे साथ होने वाला था वो आपके साथ होने जा रहा है। सोना अब भी जल विहार में है, और जो बॉक्सेस आप बड़ी खुशी से उठा कर ले गए हैं उनमें से एक में टाइम बॉम्ब है, और बाकी सब में दवाइयां हैं जो आपकी जान नहीं बचा सकेंगी। तुम झूठ बोलते हो मिस्टर जय, तुम्हारी कोई भी कोशिश तुम्हारे इंटरपोल की हार को जीत में नहीं बदल सकती। सच्चाई और झूठ के फैसले में सिर्फ 10 सेकंड बाकी है। एंड काउंट माई ब्लेसिंग्स। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, क्या? सॉरी टू डिस्टर्ब यू माय बॉय, मगर वापस जाने से पहले मैं तुम्हें मुबारकबाद देना चाहता हूं कि तुमने 200 करोड़ का सोना गलत हाथों में जाने से बचा लिया, और साथ में हमारे देश की इज्जत भी। सर मैंने तो अपना फर्ज अदा किया है। अब हमारा ये फर्ज है अंकल कि हम दोनों यहां से गायब हो जाए। Oh, you are right. अब एक साजिश खत्म हुई और दूसरी जो शुरू होने वाली है उसमें हम दोनों बुड्ढों की कोई जरूरत नहीं। Correct. जवानों की भी जरूरत नहीं तखलिया। जवान भी गए, बुढ़े भी गए। लाइन क्लियर। लेकिन तुम साजिश का मतलब समझते ना? साजिश। इधर इधर कान लो, कान लो। तो फिर क्या चाहिए? क्या चाहिए? ना ताजी चाहिए, ना तख्ती चाहिए।